राधे राधे। आप सभी को मेरा प्यार भरा प्रणाम। मैं पुष्पा भोगड़ा स्वागत करती हूँ आपका काशी विश्वनाथ की नगरी उत्तरकाशी से। तो अभी मेरे ब्लॉग की शुरुआत हो रही है सुबह 8 बजे से। और मौसम की बात करूँ तो बाहर लगातार बारिश चल रही है और सुबह से लगातार बारिश चल रही है। मौसम इतना ठंडा हो गया है कि क्या ही बोले, मतलब लगता है कि सर्दी अब जल्दी ही आने वाली है। जबकि श्रावण का महीना ख़त्म हो गया है, लेकिन श्रावण जाने के बाद भी काफ़ी बारिश हो रही है, रास्ते काफ़ी ख़राब हो रहे हैं। और ये जो मैंने आज चश्मा पहना है ये है दीदी का, क्योंकि मेरा चश्मा ऊपर भाभी के मायके में छूट गया है। तो मैं कल गई थी मार्केट जब, तो मैंने दीदी का चश्मा लाया था, वहाँ बनवाने के लिए दिया था। तो ये सिर्फ मतलब फ़ोन वगैरह यूज़ करने के लिए उसने बनवाया था। तो ये मैंने अभी पहना है, जब उससे मिलने जाऊँगी तो तब वापस कर दूँगी। और हल्की ठंडी हवाएं भी चल रही है। इस छत पर भी काफ़ी शैवाल लगा हुआ है भाई, पूरी छत काली पड़ी हुई है। तो मौसम तो बड़ा ही प्यारा हो रखा है, मतलब ठंडा मौसम हो गया है बारिश होने की वजह से। और दूध वाले भैया भी आ गए हैं दूध देने के लिए। तो मैं कार्तिक के साथ बैठ जाती हूँ यहाँ पे, क्योंकि इसकी गिरने की डर है अब, तो मैं इसी के साथ बैठ जाती हूँ। और अभी दिन के 2 बज गए हैं, लेकिन लगातार सुबह से बारिश हो रही है। बारिश रुकने का बिल्कुल नाम नहीं ले रही। ऐसा लग रहा है कि फिर से श्रावण का महीना शुरू हो गया है, बल्कि रियल में यही लग रहा है कि ये श्रावण का महीना ही चल रहा है, इतनी तेज़ बारिश हो रही है सुबह से। और चारों तरफ हल्का कोहरा लगा हुआ है और थोड़ा कहीं से आवाज़ आ रही है ना, तो मुझे लग रहा है कि ये सामने फिर से टूटना शुरू हो रहा है। मतलब इतनी डर बिठा दी है इसने। और बारिश की वजह से हमारे छत से यहाँ सीढ़ी में पानी आ रहा है। ये जो कड़ी है ये सड़ चुकी है, तो यहाँ से जो ये टीन लगा रखे हैं पापा ने, तो इनसे पानी हल्का ना यहाँ नीचे सीढ़ी में टपक रहा है। तो इसकी वजह से जब ज़्यादा बारिश हो रही है ना, तो ये पानी पूरा यहाँ से होके और ये नीचे सीढ़ी से होके नीचे सीढ़ी में चले जाता है। और ऊपर चलती हूँ। मौसम तो बड़ा प्यारा हो रखा है, बड़ा गजब का लग रहा है। लगातार बारिश ने एकदम मतलब ठंडा कर दिया है, ऐसा लग रहा है कि सर्दी आ गई है। और मुझे लग रहा है कि वहां से पत्थर आ रहे हैं, क्योंकि 2-3 बार मैंने आवाज सुन ली है। हाँ, मुझे लग रहा है वहां से पत्थर ही आ रहे हैं, क्योंकि पहले जो आवाज आई थी मुझे लगा कि बादल गरजने की है, फिर दूसरी बार फिर आवाज आई और अभी फिर से पत्थर गिरने जैसी आवाज आई है वहां से। अगर लगातार ऐसी बारिश होती रही तो इसके टूटने के चांस है कि ये फिर टूट सकता है। और हम यहाँ हाइट पे हो गए, इसलिए यहाँ ना एकदम आवाज सुनने में आ जाती है। और आप देख सकते हैं मैंने स्वेटर भी पहन ली है, क्योंकि यहाँ पे इतना ज्यादा ठंडा हो गया है। और अगर ऐसी बारिश लगती रही तो ठंड इस बार बहुत ज्यादा पड़ने वाली है। तो कहाँ गई थी? है? पापा आ गए जी? हाँ, खाना खाने आ जाओ। तो चलिए अब जल्दी से खाना भी खा लेते हैं। आज तो कहीं जाने का तो कोई मतलब ही नहीं बनता है इस बारिश में, तो बस सुबह से घर के अंदर बैठे हुए हैं और बारिश मतलब बारिश का आनंद ले रहे हैं और ठंड का आनंद ले रहे हैं। तो देखते हैं कब तक ये बारिश चलती है, क्योंकि सुबह से तो जब से मैं उठी हूँ तब से लगातार बारिश हो ही जा रही है। और पापा भी ड्यूटी से आ चुके हैं और अभी ये कार्तिक के साथ में सो रहे हैं यहाँ पे। तो कार्तिक तो मस्त हो गए, देखो बिस्तर फेंक दिया, उसे गर्मी लग रही है शायद। तो यहाँ अंदर चलते हैं और यहाँ अपनी दादी तो आराम कर रही है, लेटी हुई है बिस्तर में, क्योंकि बाहर बहुत ज़्यादा ठंडा हो रहा है ना दादी? हाँ, ठंड लग रही ना, तो इसलिए बिस्तर में लेटी हुई है। और सुबह से पूछे जा रही है कि धूप आई कि नहीं, धूप आई कि नहीं। हम कह रहे हैं भाई बारिश रुकने का नाम लेगा तभी तो धूप आएगी, क्योंकि सुबह से लगातार ही बारिश चल रही है। तो यहाँ मम्मी सब्जी गरम कर रही है पापा के लिए और मेरे लिए, क्योंकि हम चावल नहीं खाते, रोटी खाते हैं। तो मैं जल्दी से पापा के लिए और अपने लिए रोटी बना लेती हूँ, क्योंकि हम दोनों ही चावल नहीं खाते। तो जल्दी से रोटी बनाते हैं, फिर खाना खाते हैं।
चलिए अभी हम कार्तिका को सामान लेने जा रहे हैं और आज ठंडा काफ़ी हो चुका है तो मैं पुष्पा को सूप पिलाने भी जा रही हूँ। हम दोनों सूप पी के आएंगे ताकि जो मेरा कोल्ड हो रखा है मुझे वैसे तो वो भी थोड़ा ठीक हो जाएगा। पुष्पा पुष्पा पीछे देखो, पीछे देखो। नहीं और यहाँ रास्ते में तो इतना पानी भर जाता है कि कभी कभी इतनी फिसलन हो जाती है इस रास्ते में। यहाँ देखो आज सुबह से लगातार बारिश हो रही है। और सामने पे आप देख रहे होंगे वो वर्णावत जो उठा था कुछ हफ्तों पहले और अभी भी उससे काफी पत्थर नीचे आ रहे हैं। रात की 7:30 बज चुके हैं और हम लोग अभी नीचे तक गए थे कुछ सामान लेने के लिए, तो हम घर भी पहुंच चुके हैं। और अभी मौसम की बात करूं तो अभी हल्की बारिश रुकी हुई है, लेकिन हल्की बूंदाबांदी अभी भी चली रही है। तो आज सुबह से लेकर शाम तक बारिश हो रही थी, तो यहाँ पे की ये लाइट भी नहीं जल रही है क्योंकि ये आज चार्ज ही नहीं हुई है। तो अभी हम मार्केट से घर आए और हमने लाए समोसे और उसके आनंद ले रहे हैं। और दादी तो समोसा खा भी चुके हैं और उन्होंने थोड़ा सूप भी पिया है। उनको भी आज थोड़ा खांसी जैसा लग रहा था। और यहाँ पर अंदर कार्तिक और पुष्पा खेल रहे हैं। कार्तिक अपने डायपर से खेल रहा है और आज हम सबको देख सकते हो आपकी सब स्वेटर में है, दादी स्वेटर में है, साजी स्वेटर में, मैं खुद भी स्वेटर में हूँ।